हेलो एवरीवन। लास्ट वीडियो में हमने कार का स्टीयरिंग रेक का और ब्रेक पेडल का काम किया था और हमने बताया भी था कि हम कार का पूरे डिसेंबल करेंगे, क्योंकि हमें जहाँ छोटे छोटे वेल्डिंग बाकी है और जहाँ हमें लग रहा है कि हमें ये माइनर वर्क करना है वो करेंगे। और उसके बाद हम रेडॉक्स लगाएंगे। रेडॉक्स क्यों लगाना है? क्योंकि हमारी कार की जो फ्रेम है उसको रस्टिंग ना लगे, उसके लिए हम पहले रेडॉक्स लगाएंगे और उसके बाद हम फ्रेम को कलर करेंगे। कलर करने के बाद फिर से हम पूरी कार को असेंबल करेंगे और उसके बाद हम कार का आगे का बॉडी वर्क है वो स्टार्ट करेंगे। तो बने रहिए वीडियो के एंड तक।
hours later. Four hours later. आप लोग देख सकते हो, हमने जो हमारा फ्रेम था उस पर हमने पहले रेडॉक्स लगाया है और उसके ऊपर हमने ब्लैक कलर लगा दिया है। आप देख सकते हो कलर लगाने के बाद इसका लुक। और हमारा जो स्विंग आर्म था उसको हमने अभी टेम्पररी रेड कलर किया है, वो देखेंगे बाद में। अभी तो
सही लग रहा है। अगर बाद में लगेगा कि उसको चेंज करना है तो उसको चेंज करेंगे, पर अभी टेम्पररी के लिए हमने रेड कलर किया हुआ है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहाँ पे हम अपना जो जितने भी पार्ट्स है उसको हम असेंबल करेंगे, और साथ ही साथ हमारा जो ब्रेक सिस्टम है वो भी लगाएंगे, और जो हमारा स्टीयरिंग का क्रॉस रोड था जो छोटा पड़ रहा था वो पार्ट्स आ गया है तो उनको भी हम लगाएंगे। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।